हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहने वाला है। तो इस वीडियो में, आज के वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ ऐसी बहुत सारी टिप्स और टेक्निक भी शेयर किया है जो आप लोगों को वीडियो में पता चलेगा। तो वीडियो को पूरी देख लीजिएगा तभी, ताकि आप लोगों को क्लियर सब कुछ समझ में आ सके। तो यहाँ पर मेरा जो बच्चा है वो ना दिन में सो रहा था, ना रात में सोता है, रोता है, ना दूध पीना चाह रहा है। समझ में नहीं आता है कि क्या हो रहा है उसको। तो जिसके लिए हमारी मम्मी लोगों ने बताया है ऐसा कि यहाँ पर मैंने कावडंग केक लिया है, यानी कि गोईठा जिसको हिंदी में बोलते हैं। अगर आपके पास ये चीज़ नहीं है तो आप इसके बदला ले सकते हैं। जो लकड़ी का जो कोयला आता है वो आपको कहीं भी, कोई भी छोटा मोटा आयरन जो करने वाली जो छोटा छोटा शॉप होता है ना, उसके पास अवेलेबल होता है। आप उनसे बोलिएगा तो वो आपको ज़रूर दिला देंगे। तो उसी को मैं, बाहर में तो मुश्किल हो जाता है, हम लोग ज़्यादा धुआं वगैरह कर नहीं सकते हैं। जैसे गांव में काफ़ी धुआं वगैरह करके सेका जाता है, उतना पॉसिबल नहीं है बाहर में। तो इसलिए यहाँ पर मैंने गैस पर ही एक छोटे से टुकड़े को बस आग में, गैस पर ही उसको गर्म कर लिया था और एक छोटी सी कढ़ाई में ही उसको निकाल लिया था। और आज दादी लोगों का कहना है कि अजवाइन का सेक बच्चे को देना भी ज़रूरी है। जो न्यू बॉर्न बेबी होते हैं, जो बच्चे तुरंत जन्म लिए रहते हैं, अभी सर्दी का भी मौसम है, समझ में नहीं आता है बच्चा क्यों रो रहा है, उसको पेट में दर्द हो रहा है या फिर नोज़ ब्लॉक है, क्या हो रहा है उसको, कुछ भी नहीं समझ में आता है। तो यह जो आज जो रेमेडी जो मैं शेयर करने जा रही हूँ आप लोगों के साथ, यह जो नुस्खा जो मैं शेयर करने जा रही हूँ, यह जो है ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला न्यू बॉर्न बेबी के साथ। अगर बच्चा रात में नहीं सो रहा है, बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है, तो यह जो टेक्निक है इस तरीके से आप अपने बच्चों के ऊपर ज़रूर आजमाएं। इससे आपका बच्चा एकदम गहरी नींद में, 4-5 घंटे की नींद एकदम बहुत अच्छी लेगा। परेशान जो भी उसको परेशानी, गैस की प्रॉब्लम है, पेट दर्द हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, सारी की सारी परेशानी उसके ठीक हो। हाँ, उसी के लिए सेका जाता है। कैसे सेका जाता है? ऐसे गोईठा का आग लगा के और उसके बाद उस पर जमाइन का धुआं से, अजवाइन के धुआं करके और हाथ से ऐसे ऐसे अपना सहने लायक बच्चा को पूरा सरसों का तेल लगा के और पूरा आगे पीछे सेकने से पेट का दर्द उर्द, सर्दी खांसी सब ठीक होता है। बच्चा को, बड़ा को भी होता है। ऐसे ज़्यादातर अक्सर हम छोटे बच्चे को सेका जाता है। पेट उठ दर्द जो भी है, बच्चा को सर्दी उर्दी है, वो सब ठीक हो जाता है। हाथ में थोड़ा सा सरसों का तेल लगा के और जमाइन का धुआं से सेकने से बच्चे को बहुत आराम मिलता है। बच्चा सोता भी है इससे। हो गई बात। मम्मी ये कब किया जाता है? जब सर्दी खांसी बच्चों को रहता है। पेट में दर्द, बच्चा अगर रो रहा है तो वो छोटा बच्चा बता नहीं पाता है ना मुझे क्या हो रहा है, तो अंदाज से ही आदमी सोचता है पेट में दर्द है, चाहे सर्दी है। तो सब चीज़ में फ़ायदा करता है बच्चों को, ठंडा में भी। इसलिए सेक देने से आराम मिलता है, बच्चा आराम से 2 घंटा सो जाता है जमाइन से सेकने से। हो गया हो गया हो गया। सरसों का तेल लगाते हुए चारों तरफ बच्चे की पीठ में, पेट में,
चेस्ट में, चारों तरफ अच्छे तरीके से मालिश करनी है, बच्चों की सेक लगानी है जिस तरीके से आपको इस वीडियो में बताया गया है। और उसके बाद बच्चे को अच्छी तरीके से एक गर्म कपड़े से शॉल में लपेट करके थोड़ी देर गोद में रखें ताकि उसको पूरी तरीके से गर्माहट रखे और फिर बेड पर ढककर उसे सुला दे। आप देखेंगे कि आपके बच्चे को कितना ज़्यादा आराम मिल रहा होगा, रिलीफ मिला होगा, उसकी सारी परेशानी दूर हो जाएगी और बच्चा जब उठेगा तो वो फ्रेश मन से उठेगा और खिला रहेगा, खेलेगा, खूब दूध पिएगा। आज की अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। ये तो ये रेमेडी बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रही। मेरा बेबी पूरी रात अच्छे से सोया और दूध भी पिया। इसको यूज़ करने के बाद ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा आग लगाएं, थोड़ा सा आग लगा करके भी छोटे से घर में भी आप इस चीज़ को कर सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।